बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं सकता महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मिस्टर इंजीनियर इन कश्मीर। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूं जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि माइक की पिन अगर ख़राब हो जाए तो उसको किस तरीके के साथ तब्दील किया जा सकता है और उसका क्या तरीका है। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मेरे पास एक माइक की केबल है और उसकी जो फीमेल पिन होती है वो ख़राब हो चुकी है। आज हम इसको चेंज करने का तरीका सीखेंगे कि किस तरीके के साथ इसको चेंज किया जा सकता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये वायर है और इसके अंदर दो तारें नज़र आ रही हैं। तो कोशिश मेरी यही है कि मैं पूरे तरीके के साथ आपको समझा सकूं। और अभी हम इसको काट लेते हैं ताकि नए पॉइंट निकल आएँ। कोशिश आपने ये करनी है कि कम से कम काटें ताकि ज़ाया ना हो। ये पुरानी पिन का जो है वो कवर था। अभी हम इसको छील लेते हैं। छीलने के लिए भी आपने इंतहाई एहतियात के साथ काम करना है। तो हम इसको जो है वो नाइफ की मदद से छील लेते हैं। ये आप देख सकते हैं, इसके अंदर दो तारें हैं। एक जो है वो पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है। ये वाली पॉजिटिव है इसकी और ये वाली नेगेटिव है। और कुछ केबल ऐसी होती हैं जिनके अंदर तीन होती हैं, एक उसमें न्यूट्रल भी होती है। ये हमारी वायर सोल्डरिंग के लिए तैयार हो चुकी है। अभी इसके साथ हमने जो पिन लगानी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। वो ये वाली पिन है। ये न्यू पिन में लेके आया हूँ जिसकी कीमत इस वक्त मार्केट में 100 से 150 के दरमियान में है। मुझे जो है वो 130 रुपये की मिली है। 150 रुपया वो मांग रहा था। अभी हम इसका ये स्क्रू ओपन कर लेते हैं और इसके 3 पॉइंट हैं। ये आप देख सकते हैं, 1 नंबर, ये 2 नंबर, ये 3। ये जो 1 नंबर है इसके ऊपर ग्राउंड आती है क्योंकि हमारी केबल के अंदर ग्राउंड तो मौजूद ही नहीं है। तो ये जो 2 है इसके ऊपर पॉजिटिव आती है, पॉजिटिव हमारी मौजूद है। और ये 3 है इसके ऊपर नेगेटिव है और नेगेटिव भी मौजूद है। अब इसको मैं ओपन करके दिखाता हूँ आपको। दोस्तों, मेरी कोशिश यही होती है मैं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो लेके आता रहूँ। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर लाइक कीजिए। ये आप देख सकते हैं, ये इसके 3 पॉइंट हैं। और हमने जो है ये जिसके ऊपर 2 लिखा हुआ है, ये आप देख सकते हैं 2, ये 2 लिखा हुआ, ये पॉजिटिव है और ये 3 ये नेगेटिव है। ये जो 1 नंबर के ऊपर है ये ग्राउंड के लिए इस्तेमाल होती है। हमारी केबल के अंदर ग्राउंड मौजूद नहीं है, लिहाजा हम इसको छोड़ देंगे। सबसे पहले हम इसकी जो पॉजिटिव है उसको लगाते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये इसकी पॉजिटिव है, ये वाली। इस तरफ भी 3 है, ये देखा आपने, ये 2 नंबर के ऊपर पॉजिटिव थी और इस तरफ ये इसकी पॉजिटिव है। इसमें हम लगाएंगे। सबसे पहले हम इसको लगा लेते हैं।
अभी जल्दी से मैं इसको सोल्ड कर लेता हूँ। हमने कोशिश ये करनी है कि सोल्डरिंग अच्छी तरह से करनी है और सोल्ड वायल जो है वो अच्छी यूज़ करें ताकि उसका अच्छा रिज़ल्ट मिले आपको। ये मैंने इसकी पॉजिटिव लगा ली है। अभी हम इसकी नेगेटिव लगाते हैं जो कि 3 नंबर के ऊपर है। ये आप देख सकते हैं, ये 3 पॉइंट था नीचे वाला, तो ये वाला हो गया इसके ऊपर, ये नेगेटिव लगेगी। इसको थोड़ा सा काट लें ताकि बराबर हो जाए। अभी हम इसको सोल्ड कर लेते हैं। तो कोशिश आपने ये करनी है कि अच्छे तरीके से सोल्ड करें। तो दोस्तों, ये हमने सोल्ड कर ली है। अभी हमने ये करना है कि ये इसके साथ जो इन्होंने ये पतरी सी दी हुई है, इसको हम जो मजबूती के लिए होती है, ग्रिप के लिए होती है, अभी हम इसको पुश कर लेते हैं ताकि ये हमारी पिन ख़राब ना हो। इसको आपने अच्छे तरीके के साथ प्रेस कर लेना है, क्योंकि जितनी आप अच्छी प्रेस करेंगे उतनी इसके अंदर गिरफ्त आएगी, और अगर इसकी गिरफ्त अच्छी होगी तो ये फिर टूटेगी नहीं। दोस्तों, हम इसको सोल्ड कर चुके हैं। तो दोस्तों, अभी मेरे से थोड़ी सी गलती हो चुकी है, वो ये कि ये पिन मैंने लगानी थी इसके अंदर, ये कवर इसका लगाना था इसके अंदर पहले, वो मैं लगाना भूल गया हूँ। तो अभी हम दोबारा इसको ओपन करते हैं। तो अभी आप ओपन करने का तरीका भी देख लें। अभी हम इसको उतार लेते हैं। अभी हम इसकी ये पिन डाल लेते हैं। ये आप देख सकते हैं, छोटी सी गलती की वजह से हमें दोबारा करना पड़ा है। तो दोस्तों, अभी हम इसको दोबारा सोल्ड कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये जिसके ऊपर 2 लिखा हुआ है ये पॉजिटिव है, और जिसके ऊपर 3 है ये नेगेटिव है। तो ये हमारी पॉजिटिव थी और ये हमारी नेगेटिव थी।
दोस्तों अगर आपने सोल्ड अच्छी यूज़ की होगी तो टांका अच्छा लगेगा, सोल्डरिंग अच्छी होगी। अगर आप हल्की लगाएंगे तो फिर अच्छा टांका नहीं लगेगा। तो अभी हम इसको दोबारा प्रेस कर लेते हैं। दोस्तों हमारी ये मुकम्मल हो चुका है। अभी हम इसके ऊपर इसका कवर लगा लेते हैं। इसका छोटा सा स्क्रू है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए। इसके साथ जो लोग न्यू हो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ बेल आइकन है उसको भी आप क्लिक कर लें ताकि जैसे ही मैं कोई न्यू वीडियो लेके आऊँ फ़ौरन से उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।